संग्राम आपण मैंने देखुं भुवनेश्वर डीजेसी ब्लॉक चैनल। तो ये हूँ आमर स्टोर जोटा कि गोदाम आमर बुकिंग ऑफिस। तो जो मैंने भी देखुए वीडियो 288 चली जो मैंने भी 288 ऑर्डर करने चाहते से ऑर्डर करें आम पाखे होलसेल प्राइस रोचे। तो चलतु अभी आम नुआ 2 कार्टन आसी अनबॉक्सिंग करवा तार सब प्राइस विषय जानवा। देखो ये हूँ ओरिजिनल 288 12 ट्यूब आप देखिए केमती ऊपर जाऊँगी और फुटुची भी डुप्लिकेट 6टी बेस बोर्ड फुटबनी आर ओजन बहुत भल क्वालिटी ये हूँ एमरल क्वालिटी जोटा ब्रांड गोटे 288 ये 12 ट्यूब रूरा। तो चलते आपको काटिक देखा कि एक्चुअली के ट्यूब सत कि मिछ। बहुत लोग कंप्लेन कर 12 ट्यूब नुह। तो आप देखिपे देखो काढ़ुची गोटे गोटे देखो चाहिए भी गणी पारे जो मैंने आमको कौन फेक भलसे देखो 12 ट्यूब कि नहीं मार्केट रे सस्तार बिकुंट लोक कहते भाई कहीं सस्तार मिलूँ भाई 6 ट्यूब सस्ता पड़ो ओरिजिनल अलवेज ओरिजिनल भाई। ऑफर सरिया पूर्व समस्त ऑर्डर कर पुणी देखा न्यू वीडियो रे।